السلام علیکم اسٹوڈنٹ، آج کے اس لیکچر میں ہم چیپٹر نمبر 11 کو شروع کر رہے ہیں، اور چیپٹر نمبر 11 جو ہے وہ کیمیکل انڈسٹریز اس کا نام ہے، اور پیپر کے اندر عام طور پر اس کا جو ویٹیج ہے وہ 4 مارکس کا سوال عام طور پر آتا ہے، اور اس میں زیادہ تر چیزیں جتنی بھی ہیں وہ یاد کرنے کی ہیں، تو اس کو پڑھنے کے بعد سب سے پہلے جو ہے وہ اس کو یاد کرنے کی کوشش کیجیے گا تاکہ آخر میں جب ریویژن کا ٹائم آئے تو یہ چیزیں آپ کو جو ہیں وہ یاد ہوں، ٹھیک ہے؟ اس کے اندر تقریباً جو ہے وہ 5 ٹاپکس ہیں، ان کو ہم ایسا ایسا ایک ایک کر کے کر لیتے ہیں۔ سب سے پہلے آج یہ ہمارا لیکچر نمبر 1 ہے، سب سے پہلے جو ٹاپک ہے وہ ہمارے پاس ہے فرٹیلائزرز کا ٹاپک ہے۔ عام طور پہ فرٹیلائزرز کے بارے میں آپ نے ڈیلی لائف کا یہ ٹاپک ہے، آپ کو بہت ساری چیزیں اس کے بارے میں پتہ ہوں گی کہ یہ فرٹیلائزر کیا ہوتی ہیں، ان کو ہم استعمال کہاں پر کرتے ہیں۔ تو فرٹیلائزرز عام طور پر یہ وہ کمپاؤنڈز ہوتے ہیں جو عام طور پر ہم اپنی جو بھی کراپس فصلوں میں پودوں کی گروتھ کے اندر ہم اس کو جو ہے وہ یوز کرتے ہیں، اور عام طور پر جیسے جیسے ہماری دنیا کی پاپولیشن بڑھ رہی ہے تو ہمیں بہت زیادہ جو ہے وہ جو بھی فوڈ ہے، فوڈ سپلائی ہمیں بہت زیادہ چاہیے، یعنی فوڈ کی اماؤنٹ دن بہ دن ہمیں ریکوائر ہوتی ہے۔ تو فرٹیلائزر بنیادی طور پر یہ کرتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس جو بھی فصلیں وغیرہ ہوتی ہیں ان کی جو گروتھ ہوتی ہے، گروتھ اور کوانٹٹی دونوں کو بڑھا دیتی ہیں۔ یعنی اگر آج ہماری ملک کی آبادی جو ہے وہ 20 کروڑ ہے تو نیکسٹ ایئر جو ہے وہ 21 کروڑ ہوگی، تو یہ جو ہمارے پاس ڈفرینس آیا ہے، اس ڈفرینس کے لیے ظاہر سی بات ہے ہمیں جو ہے وہ زیادہ اماؤنٹ جو ہے وہ غذا کی چاہیے ہوگی، گندم چاہیے ہوگا، ہمیں اناج چاہیے ہوگا۔ تو یہ فرٹیلائزرز کا بنیادی کام یہ ہوتا ہے کہ یہ کیا کریں، آپ کے پاس ایک تو جو بھی ہمارے پاس فصلیں ہیں ان کی کو پراپر طور پر بڑھا سکے، جو نیوٹرینٹ زمین سے ہمیں چاہیے ان کو بھی ہم آگے پڑھیں گے، اور بنیادی جو ہے وہ ہمارے پاس جو کوانٹٹی ہمیں زیادہ چاہیے وہ ہمیں جو ہے وہ پرووائڈ کر سکے۔ سب سے پہلے ہم جو ہے وہ فرٹیلائزرز کی ڈیفینیشن پڑھ لیتے ہیں۔ فرٹیلائزر کی ڈیفینیشن، فرٹیلائزرز آر موسٹلی ان آرگینک سالٹس۔ عام طور پہ جو فرٹیلائزرز ہوتے ہیں یہ ہمارے پاس جو ہیں یہ ان آرگینک سالٹس ہوتے ہیں، اور ان کے اندر جو ہے وہ ہمارے پاس 3 موسٹ امپورٹنٹ ایلیمنٹ، نائٹروجن، فاسفورس اور پوٹیشیم، اور این پی کے سے اس کو یاد رکھیے گا، این اسٹینڈ فار نائٹروجن، پی اسٹینڈس فار فاسفورس، اینڈ کے اسٹینڈ فار پوٹیشیم۔ اور پی اور فاسفورس اور پوٹیشیم دونوں پی ہیں، تو آئی یو پی کے مطابق دو بھی جو بھی ایلیمنٹ ہوتے ہیں ان کو سیم سمبل سے ہم یوز نہیں کرتے، تو پوٹیشیم کے لیے جو ہم سمبل یوز کرتے ہیں وہ کے کا سمبل یوز کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے یاد رکھیے گا این پی کے، این اسٹینڈ فار نائٹروجن، پی اسٹینڈ فار فاسفورس، اینڈ کے اسٹینڈ فار پوٹیشیم۔ یہ وہ 3 ایلیمنٹ ہیں جو عام طور پر بہت زیادہ ضروری ہوتے ہیں پودوں کی گروتھ اور ڈیولپمنٹ کے لیے۔ یعنی جب بھی آپ کے پاس، آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس جو بھی فصلیں ہیں ان کی گروتھ، یعنی وہ ان کا بڑھنا کہ وہ کس طرح سے بڑھ رہے ہیں، ان کے اندر جو ہے وہ کوئی بیماری تو نہیں آ گئی، کوئی ڈیفیشنسی تو نہیں آ گئی، اور پراپر ڈیولپمنٹ کے لیے یہ ہمارے پاس 3 جو ایلیمنٹ ہیں یہ ہمارے پاس جو ہیں بہت ضروری ہیں۔ تو فرٹیلائزر کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ فرٹیلائزرز آر موسٹلی ان آرگینک سالٹ اینڈ کنٹین ایلیمنٹ سچ از نائٹروجن، فاسفورس اینڈ پوٹیشیم، ویچ آر ویری ایزینشیل فار گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ آف پلانٹس۔ ٹھیک ہے، یہ ہمارے پاس فرٹیلائزر کی ڈیفینیشن ہو گئی کہ یہ وہ بنیادی طور پر ان آرگینک سالٹ ہوتے ہیں جن کے اندر نائٹروجن، فاسفورس جو ہوتا ہے وہ موجود ہوتا ہے، اور یہ وہ ایلیمنٹ ہوتے ہیں جو آپ کے پودے کی گروتھ کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ یعنی زمین کے اندر جہاں ہمارے پاس مٹی ہوتی ہے، تو مٹی کے اندر جو ہے یہ 3 ایلیمنٹ لازمی طور پر کیا ہونا چاہیے، موجود ہونا چاہیے کہ پودوں کو گروتھ ہونے کے لیے، بڑھنے کے لیے آپ کو جو ہے وہ ان ایلیمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو ہوتا یہ ہے کہ عام طور پر جب بھی ہم فصلیں وغیرہ ہم جب بناتے ہیں تو عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ سال میں 2 فصلیں ہم جو ہے وہ اگاتے ہیں۔ تو سپوز ہم نے پہلے 6 مہینے کے اندر جو فصل اگائی ہے، اس فصل کے اگنے میں ہمارے پاس جو زمین تھا، زمین کے اندر جتنے بھی اس کے اپنے جو نائٹروجن، فاسفورس اور پوٹیشیم کے ایلیمنٹ موجود تھے،
तो वो जो है जाहिर सी बात है, जब आपने फसल उगाई है तो वो तमाम के तमाम एलिमेंट जो हैं वो क्या हो चुके होंगे, कंज्यूम हो चुके होंगे। अब जब नेक्स्ट फसल आप उगाएंगे तो जाहिर सी बात है आपकी जो भी ज़मीन है, ज़मीन के अंदर ये एलिमेंट क्या हो चुके होंगे, कम हो चुके होंगे। तो हमने क्या करना होता है, आर्टिफिशियली तौर पर यानी बाहर से हमने ये फर्टिलाइज़र डालने होते हैं ताकि हम जो नई फसल उगा रहे हैं उन फसल की ग्रोथ में, बढ़ने में और डेवलपमेंट के अंदर ये एलिमेंट क्या हो सकें, प्रॉपर तौर पर क्या हो सकें, प्रोवाइड हो सकें। जैसे हमने अभी चैप्टर नंबर 10 के अंदर जो हमने वाइटामिन्स के बारे में पढ़ा था, तो वाइटामिन्स भी जिस तरह से हमारे जो माइक्रो न्यूट्रेंट्स होते हैं जो हमें बाहर से क्या करने पड़ते हैं, प्रोवाइड करना पड़ते हैं, अगर हमें वो न्यूट्रेंट्स नहीं मिलेंगे तो हमारी बॉडी भी किसी ना किसी बीमारी का शिकार हो जाएगी। इसी तरह से हमारे पास ये जो फर्टिलाइज़र्स होते हैं, फर्टिलाइज़र्स के अंदर ये नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम ये मौजूद होते हैं जो पौधों की ग्रोथ के लिए क्या होते हैं, ज़रूरी होते हैं। और इनका जो सबसे पहले ये हमारे पास यील्ड ऑफ एग्रीकल्चर क्रॉप कैन बी इंक्रीज बाय इंट्रोड्यूसिंग फर्टिलाइजर टू द सॉइल। अगर हमने एग्रीकल्चर यील्ड का मतलब यानी आप जो है वो प्रोडक्ट बढ़ाना चाहते हैं, तो प्रोडक्ट बढ़ाने के लिए आमतौर पर हम मिट्टी के अंदर फर्टिलाइजर्स को ऐड कर देते हैं। उस ऐड करने की वजह से ये होता है कि आपके पास जो भी जो क्रॉप की प्रोडक्शन है, यील्ड है, वो आमतौर पे क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। ठीक है, ये डेफिनेशन पढ़ ली हमने और इसके बारे में पढ़ लिया कि फर्टिलाइजर्स क्यों ज़रूरी होते हैं। अब सबसे पहले आपके पास है फंक्शन ऑफ फर्टिलाइज़र। फंक्शन ऑफ फर्टिलाइजर्स का मतलब ये है कि आम तौर पर होता ये है कि हमारे पास ज़मीन या तो ज़रख़ेज़ होती है या बंजर होती है। ज़रख़ेज़ होने का मतलब ये होता है कि उसकी उस ज़मीन के अंदर पौधों की ग्रोथ के लिए जो भी रिक्वायर एलिमेंट हैं वो सफिशेंट अमाउंट के अंदर क्या है, मौजूद हैं, तो उसको हम ज़रख़ेज़ ज़मीन कहते हैं। लेकिन अगर हमारे पास कोई ऐसी ज़मीन है जिसके अंदर ये एलिमेंट मौजूद नहीं है तो उसको हम कहते हैं बंजर ज़मीन। ठीक है, तो फर्टिलाइज़र हेल्प द सॉइल टू मेक डेफिशिएंसी एंड बिकम फर्टिल अगेन, यानी कि फर्टिलाइज़र जो होते हैं वो ज़मीन के अंदर ये जो एलिमेंट्स मौजूद होते हैं इन एलिमेंट्स की डेफिशिएंसी को पूरा करते हैं, और जब डेफिशिएंसी पूरी हो जाती है तो इसको हम कहते हैं कि ज़मीन हमारी क्या हो चुकी है, फर्टिल हो चुकी है यानी ज़रखेज़ हो चुकी है। इसीलिए हम इसको कहते हैं फर्टिलाइज़र यानी ज़रखेज़ करने वाले एलिमेंट, यानी वो कंपाउंड जो आपकी ज़मीन को दोबारा क्या बना दें, ज़रखेज़ बना दें, तो ऐसे को हम कहते हैं कि ये हमारे पास जो है वो फर्टिलाइज़र है। तो फंक्शन ऑफ फर्टिलाइज़र क्या है कि ये आपकी ज़मीन के अंदर जो भी डेफिशिएंसी है एलिमेंट की उसको, कमी को पूरा करती है और उसको दोबारा ज़रखेज़ बनाती है। अभी मैंने एग्जांपल से बताया था कि अगर आपके पास जो है वो साल में दो फसलें आप लगा रहे हैं तो पहला जो ड्यूरेशन होगा उस फर्स्ट ड्यूरेशन के अंदर जो एलिमेंट होंगे वो पौधे जो होंगे वो कंज्यूम कर चुके होंगे, तो इसका मतलब डेफिशिएंसी क्रिएट हो चुकी है। अब उस डेफिशिएंसी को पूरा करने के लिए हम क्या करते हैं, फर्टिलाइज़र सेट करते हैं यानी खेज बनाने वाले एलिमेंट। और दूसरा सबसे अहम काम जो है वो हमारे पास ये मेंटेनेंस ऑफ पीएच, पावर ऑफ हाइड्रोजन। अब आमतौर पे हमारे पास जो है वो सॉल्यूशंस के बारे में आपने पढ़ा होगा कि सॉल्यूशन तीन किस्म के होते हैं। हमारे पास न्यूट्रल सॉल्यूशन जिसकी pH 7 होती है, बेसिक सॉल्यूशन जिसकी pH जो है वो 7 से लेके 14 के दरमियान होती है, और तीसरा सॉल्यूशन जो एसिडिक होता है जिसकी pH जो है वो 1 से लेके 7 के दरमियान होती है। आमतौर पर हमारे पास जो पीएच चाहिए होती है ज़मीन के अंदर, या तो वो 7 से 8 के दरमियान चाहिए होती है, यानी 7 का मतलब तकरीबन न्यूट्रल हो, कोई एसिडिटी कुछ मौजूद ना हो, या जो हो वो आपके पास बेसिक ज़्यादा यानी 14 के करीब जाएंगे तो, यानी 14 तक जाएंगे तो आपका क्या हो चुका होगा, सॉल्यूशन क्या हो चुका होगा, स्ट्रांगली बेसिक हो चुका होगा। तो आम तौर पर हमारे पास ये फर्टिलाइज़र क्या करते हैं, आपकी जो भी ज़मीन की जो पीएच होती है उसको तकरीबन 7 न्यूट्रल के करीब या बिल्कुल स्लाइटली बहुत ही थोड़ा सा अल्कलेन यानी अल्कलाइन बना देती है। अब होता ये है कि आमतौर पर देखा होगा कि जब आपके पास जो है बारिश वगैरह होती है तो बारिश होने पे जब पहली बारिश होती है तो उसमें कुछ सल्फ़र डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड ये मौजूद होती हैं, तो पानी उनके साथ जो है वो रिएक्ट करके क्या बना लेता है कि सल्फ्यूरिक एसिड, कार्बोनिक एसिड बना लेता है, और जब वो आपकी
ज़मीन के अंदर जाता है, मनी जब जो भी जिस एरिया में आपके पास बारिश हुई है, तो जब ये एसिड जाएंगे तो उस एसिड होने की वजह से हमारे पास ज़मीन की पीएच बढ़ चुकी होती है, यानी एसिडिटी क्या हो चुकी होती है, बढ़ चुकी होती है। तो उसके अंदर हम तौर पे हम क्या करते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड डालते हैं ताकि जो भी ज़मीन की एसिडिटी है, जो भी एसिड उसके अंदर ऐड हुआ है, वो क्या हो सके, क्या हो सके, वो कम हो सके। तो इनका बुनियादी मकसद ये भी होता है फर्टिलाइज़र का कि ये आमतौर पर पीएच को भी क्या करते हैं, मेंटेन करते हैं। अगर पीएच ज़्यादा एसिडिक होगी या ज़्यादा बेसिक होगी, ज़्यादा एसिडिक होने का मतलब क्या है कि वो आपके पास क्या हो, 10 से ऊपर चली जाए, बेसिक होने का मतलब 10 से ऊपर चले जाए, और ज़्यादा एसिडिक होने का मतलब क्या है, 3 से नीचे चले जाए। तो इसको हम कहते हैं बंजर ज़मीन, या थोरो सेम का भी आपने सुना होगा कि आमतौर पे बहुत ज़्यादा मिकदार जो है वो एसिडिक या बेसिक मीडियम उसका क्या हो चुका होता है, बढ़ चुका होता है। तो फर्टिलाइज़र का दूसरा काम क्या है कि आपके पास जो है वो पीएच को मेंटेन रखना। अब इसके बाद क्लासिफिकेशन ऑफ फर्टिलाइज़र, फर्टिलाइज़र की क्लासिफिकेशन दो टाइप की है, एक है ऑर्गेनिक और एक है मिनरल फर्टिलाइज़र। अच्छा, ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र को आपके नोट्स में मेंशन किया गया होगा कि ये आपके पास जो है वो नेचुरल फर्टिलाइज़र है। नेचुरल फर्टिलाइज़र का मतलब आमतौर पर जो हमारे जानवर वगैरह का फजूला होता है, वेस्ट होता है, मैन्यूर होता है, तो वो आमतौर पर हमारे पास ऑर्गेनिक होता है। आमतौर पर बकरीद वगैरह में हमारे पास जो जानवर वगैरह होते हैं तो उनके वेस्ट वगैरह जो आता है वो हम आमतौर पर अपनी क्यारियों वगैरह में डाल देते हैं, तो वो आमतौर पर डायरेक्ट जो है वो आपका फर्टिलाइज़र के तौर पर एक्ट करता है। तो फर्टिलाइज़र की क्लासिफिकेशन दो तरह की है, एक आपके पास नेचुरल हैं जिनको हम ऑर्गेनिक कहते हैं, और एक हमारे पास सिंथेटिक हैं जो आपके पास आम तौर पर हम मिनरल्स फर्टिलाइज़र से हाजिर करते हैं। मिनरल के बारे में आपने बताया होगा इनऑर्गेनिक की डेफिनेशन के अंदर, वो कंपाउंड जिनमें कार्बन के अलावा जो एलिमेंट मौजूद होते हैं तो उनको हम मिनरल फर्टिलाइज़र्स कहते हैं। तो हमारे पास क्लासिफिकेशन में दो किस्म की हैं, एक हमारे पास जो है वो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र्स हैं और एक हमारे पास मिनरल फर्टिलाइज़र हैं। ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र आमतौर पर नेचुरल होते हैं, कुदरती तौर पर पाए जाते हैं, जैसे यूरिन हो गया, तो यूरिन के अंदर यूरिया मौजूद होता है, तो ये हमारे पास जो है वो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है। ठीक है, अच्छा, ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र में आमतौर पर इंक्लूड मैन्यूर एंड पीट, ये मैंने आपको बताया कि ये वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं एनिमल्स के। और हमारे पास जो मिनरल फर्टिलाइज़र है, मिनरल फर्टिलाइज़र का मतलब ये है कि ज़मीन से जो भी हमारे पास बहुत सारे कैल्शियम की, फॉस्फेट की, और ये जो हमारे पास मिनरल्स होती हैं अभी हम आगे पढ़ेंगे, तो ये हमारे पास क्या कहलाते हैं, मिनरल फर्टिलाइज़र कहलाते हैं। ठीक है, अब आप आ जाएँ सबसे पहले हमारे पास मिनरल फर्टिलाइज़र की क्लासिफिकेशन में पढ़ लें। तो पहली फर्टिलाइज़र जो है वो हमारे पास है नाइट्रोजीनियस फर्टिलाइज़र। नाइट्रोजीनियस फर्टिलाइज़र आमतौर पर उसे कहते हैं जिसके जिस फर्टिलाइज़र के अंदर जो एसेंशियल एलिमेंट हो वो आपके पास जो है वो किसका हो, नाइट्रोजन का हो, तो उसको हम क्या कहते हैं, नाइट्रोजीनियस फर्टिलाइज़र कहते हैं। और सबसे पहले दे आर नेसेसरी इन द अर्ली स्टेज ऑफ ग्रोथ ऑफ प्लांट एंड दे हेल्प इन डेवलपमेंट ऑफ रूट सिस्टम। तो ये नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र होते हैं आमतौर पर जब हम फसल वगैरह लगाते हैं, फसल के लगाने से पहले हम इसको जो है वो ज़मीन के अंदर डालते हैं। आमतौर पर आपने देखा होगा कि वो फसल लग रही है और फसल लगने से पहले कुछ भी ज़मीन पे मौजूद नहीं है और जो किसान वगैरह हैं वो ज़मीन के ऊपर कुछ जो है वो छिड़काव कर रहे हैं। तो ये आमतौर पर पौधों के अर्ली स्टेज के अंदर जो होता है वो ज़रूरी होता है, और इससे आमतौर पर जो रूट सिस्टम होता है, यानी पौधों का रूट यानी जड़ों का मजबूत होना, यानी जड़ें जब भी मजबूत होंगी जब उनको क्या करेगा, नाइट्रोजन मिलेगा। जैसे हमने देखा था कि हमें बॉडी के लिए हमें कैल्शियम ज़रूरी होता है, हड्डियों के लिए कैल्शियम के लिए हम दूध जो है वो पीते हैं, और हमारे आमतौर पर जो छोटे बच्चे होते हैं तो शुरू में हम क्या करते हैं, उनको दूध पिलाते हैं, तो दूध क्या करता है, उनकी हड्डियों की ग्रोथ में क्या करता है, हेल्प करता है। तो इसी तरह से समझ लें ये जो नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र है ये हमारा जो भी पौधे हैं इनके लिए दूध का काम करता है, कि जो इनकी जो जड़ें होती हैं जड़ों को मजबूत बनाता है, जड़ें जो हैं वो आम इस काबिल हो जाएं कि जो भी फर्टिलाइज़र हैं वो आगे की स्टेज में आपकी पौधे की बॉडी के अंदर पहुंचा सकें। अगर रूट्स इतनी मजबूत नहीं है तो वो रूट इस काबिल नहीं होंगी, कि रूट का काम ये होता है कि पानी को पहुंचाना और दूसरे जो एलिमेंट्स हैं उनको जो है वो अंदर तक पहुंचाना। तो रूट्स के लिए हम आमतौर पर ये नाइट्रोजनस फर्टिलाइज़र पड़ाते हैं। आमतौर पर देखा होगा नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र यूरिया, इसमें ज़्यादातर 46% नाइट्रोजन होता है, अमोनियम नाइट्रेट 33% नाइट्रोजन होता है, और इसी तरह से आपने अमोनियम सल्फेट 21% जो होता है वो इसके अंदर क्या होता है, नाइट्रोजन होता है। और ये आमतौर पे आपने सुना भी होगा यूरिया
का नाम तो बहुत मशहूर है। ये हमारे पास जो है नाइट्रोजनस फर्टिलाइज़र है, और ये हमारे पास रूट शुरू में अर्ली स्टेजेस के अंदर हम इसको डालते हैं ताकि हमारा जो रूट का रूट है वो क्या हो सके, वो मज़बूत हो सके। इसके बाद सेकंड आ जाए, अब हमारे पास आए फॉस्फेटिक फर्टिलाइज़र। अब सबसे पहले देखें, फॉस्फेटिक फर्टिलाइज़र आर नेसेसरी फॉर द फ्रूट फॉर्मेशन, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट एंड ऑल्सो इंक्रीज द रेजिस्टेंस टू डिजीज़। अब देखें, पहले हमने नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र ऐड किया। अब होता ये कि जब हमारी फसल वगैरह उगती है तो उसके अंदर आमतौर पर जो भी हमारी प्रोडक्ट होती है, जैसे अगर हम कोई भी फल लगा रहे हैं तो फलों में जो है वो आमतौर पर, जैसे सेब हो गया तो उस सेब के अंदर जो है वो की ग्रोथ, अब इनको ग्रोथ होने के लिए हमें फॉस्फेट चाहिए, फॉस्फेट का एलिमेंट चाहिए, फॉस्फोरस चाहिए। तो ये फॉस्फेटिक फर्टिलाइज़र बुनियादी तौर पर जो भी हमारी पौधों की, यानी जमीन, हमारी फसल खड़ी हो चुकी है और फसल खड़ी होने के बाद जो भी उसकी प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट की ग्रोथ के लिए ज़रूरी होता है। ठीक है, पहले जड़ें बनेंगी, जड़ें बन जब पौधा बड़ा हो जाएगा तो अब जो फल आ रहा है, जो भी आउटकम आ रहा है, उसकी ग्रोथ के लिए आपके पास क्या होगा, ज़रूरी होगा। अगर ये फॉस्फोरस अच्छी तरह आपको मिलेगा, पौधों को मिलेगा, तो आपके पौधे वगैरह जो होंगे उनके जो है वो ग्रोथ अच्छी होगी। जैसे आपने देखा होगा सेब की क्वालिटी होती है, कुछ सेब बहुत अच्छे होते हैं, कुछ सेब जो होते हैं वो लो क्वालिटी में होते हैं। तो लो क्वालिटी में इसलिए होते हैं कि उनको प्रॉपर जो है ये जो फर्टिलाइजर्स होती हैं वो उनको प्रॉपर नहीं मिल पाती। तो यही वजह है कि वो हमारे पास जो है उनकी क्वालिटी में डिफरेंस होता है। अच्छा, इसके अंदर रॉ मटेरियल जो है वो आमतौर पर फॉस्फेट रॉक एंड फॉस्फोराइट आमतौर पर हम क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। ये रॉ मटेरियल है और ये हमें आमतौर पर जो है वो चट्टानों वगैरह से, यानी इनऑर्गेनिक मटेरियल से मिल जाता है। अब देखें, सबसे पहले देखें होता हो, देखें ये जो आपको मटेरियल नज़र आ रहा है CA3 फॉस्फेट, कैल्शियम फॉस्फेट, कैल्शियम फ्लोराइड, इसके अंदर देखें हमारे पास इसको हम डायरेक्ट यूज़ नहीं कर सकते। डायरेक्ट यूज़ इसलिए नहीं कर सकते कि फॉस्फोराइड होते हैं ये आमतौर पर इनसॉल्युबल होते हैं, और अगर ये इनसॉल्युबल हैं तो हम फसलों में जब डालेंगे तो ये फसलों के अंदर पानी में जाके डिसॉल्व ही नहीं होंगे। जब ये डिसॉल्व नहीं होंगे तो इसका मतलब ये होगा कि पौधे के अंदर, क्योंकि अब ये जो जड़ों का काम ये है कि जो भी मिनरल्स हैं वो पौधे के अंदर तक पहुँचा सके, तो जब ये इनसॉल्युबल होंगे तो जाहिर सी बात है ये पौधों के अंदर तक नहीं जा सकेंगे। तो सबसे पहला काम ये है कि हमने क्या करना है, ये जो हमारे पास रॉ मटेरियल आया है इस रॉ मटेरियल को हमने कन्वर्ट करना है किसके अंदर, सॉल्युबल के अंदर। जब सॉल्युबल हो जाएगा तो जाहिर सी बात है ये जाके आपका जो है वो पौधों के अंदर तक भी क्या हो जाएगा, पहुंच जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हमारे पास है पहले फॉस्फेट के ना सुपर फॉस्फेट है, और सुपर फॉस्फेट को जो हम बनाते हैं वो फॉस्फोराइट से बनाते हैं। अब ये इक्वेशन है, ज़रा नोट्स के अंदर इसको करेक्शन कर लीजिएगा। तो इसके अंदर हम कैल्शियम फॉस्फोराइट को हम यूज़ करते हैं, और अब डायरेक्ट हमने इसलिए यूज़ नहीं किया कि ये हमारे पास क्या होते हैं, इनसॉल्युबल होते हैं। जब इनसॉल्युबल हैं तो हम डायरेक्ट उसको यूज़ नहीं कर सकते, तो हम उसको रिएक्ट करवाते हैं सल्फ्यूरिक एसिड के साथ। जैसे ही हम सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो ये कैल्शियम फॉस्फेट के अंदर, ट्राई फॉस्फेट के अंदर क्या हो जाता है, ये कन्वर्ट हो जाता है, और ये बराबर में जो आपको नज़र आ रहा है ये आपके पास कैल्शियम सल्फेट टू वाटर मॉलिक्यूल, तो ये हम आपके पास क्या है, जिप्सम है। तो ये जो हमारे पास सुपर फॉस्फेट है ये बुनियादी तौर पर जो होता है ये मिक्सर होता है किसका, फॉस्फेट का और जिप्सम का, इसको हम कहते हैं सुपर फॉस्फेट कहते हैं। और इसके अंदर तकरीबन 80 से 20% तक जो है वो Fe2O5 यानी फॉस्फेट इसके अंदर क्या होता है आपका, मौजूद होता है। तो ये सुपर फॉस्फेट है और इसके अंदर जो है वो मिक्सर है बुनियादी तौर पर, ये आपके पास जिप्सम का और फॉस्फेट का। इसके बाद तीसरा आ जाए आपके पास ट्राई फॉस्फेट। अब ट्राई फॉस्फेट जो है इसको जो हम बनाते हैं उसका बनाने का तरीका ये होता है कि हमारे पास जो भी फॉस्फोराइट है इसको हम रिएक्ट करवाते हैं किसके साथ, फॉस्फेरिक एसिड के साथ। ठीक है, पहला जो था वो हमारा सल्फ्यूरिक एसिड था, अब जो है वो हमारे पास जो है वो फॉस्फोरिक एसिड इसके अंदर मौजूद है। जब फॉस्फोरिक एसिड हम इसको मौजूद है तो जब हम इसको रिएक्ट करवाते हैं तो ये कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, ट्रिपल फॉस्फेट के अंदर। अब देखें ट्रिपल फॉस्फेट में इसके अंदर देखें P2O5 की जो परसेंटेज होती है वो तकरीबन 48% होती है, जो तकरीबन सुपर फॉस्फेट से इसके अंदर जो फॉस्फेट की जो भी अमाउंट है वो ट्रिपल टाइम है। यानी हमें पौधे के अंदर फॉस्फोरस चाहिए और ये जो फॉस्फोरस है वो तकरीबन ट्रिपल टाइम है किससे, सुपर फॉस्फेट से, इसलिए हम इसको ट्रिपल फॉस्फेट भी हम इसको कहते हैं।
ठीक है, ये हमने यहाँ तक पढ़ लिया। ठीक है, अब इसके बाद देखें, आमतौर पे जो फर्टिलाइज़र्स हैं, ये नाम है हम आपको पता होना चाहिए, ये TSF प्लांट एंड यूरिया फर्टिलाइज़र प्लांट, हंजा, हज़ारा, फैसलाबाद फर्टिलाइज़र लिमिटेड, पाक अमेरिका फर्टिलाइज़र लिमिटेड, दादूखेल सिंगल फॉस्फेट प्लांट, जारन वाला इसका नेचुरल फर्टिलाइज़र फैक्ट्री मुल्तान, दाऊद यूरिया प्लांट लाहौर, पोटाश फर्टिलाइज़र प्रोजेक्ट डालिया, फौजी यूरिया कॉम्प्लेक्स सादिकाबाद, एग्जॉन फर्टिलाइज़र, इसी तरह से हमारे पास यूरिया प्लांट मीरपुर मठेलो, ये वो फर्टिलाइज़र हैं जो आमतौर पे पाकिस्तान में, और आमतौर पे पूछ भी लिया जाता है कि आप जो है वो पाकिस्तान के अंदर जो है वो होने वाली बनने वाली फर्टिलाइज़र्स की जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनके नाम लिखें, तो कम अज़ कम 5 जो है वो आपको नाम याद होना चाहिए। अब इसमें देख लें, ये सवाल जो आता है वो इस तरह का आता है, फर्टिलाइज़र क्या होते हैं, हमने पढ़ लिया डेफिनेशन, किसी 2 नाइट्रोजीनियस और 1 फॉस्फेट का नाम बता दें उसके साथ, उनकी प्रिपरेशन के साथ साथ, फर्टिलाइज़र क्या होते हैं, गिव अ ब्रीफ अकाउंट ऑफ फॉस्फेटिक फर्टिलाइज़र, तो जो पूछा गया है तो वो उसका जो है आमतौर पे आप नाम लिख दें। ये हमारा टॉपिक यहाँ तक कंप्लीट हो गया है फर्टिलाइज़र का। इसके बाद हम आ जाते हैं गिलास की तरफ। गिलास के बारे में सबसे पहले देखें, आमतौर पे यूज़ होने वाली चीज़ है शीशा, हम इसको कहते हैं, और जो इसका बुनियादी जो हमारे पास बनाने का मटेरियल होता है वो मिट्टी होती है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड, इसलिए हम कहते हैं गिलास इज़ वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिफिशियल सिलिकेट, आमतौर पर ज़मीन से हम इसको हासिल करते हैं और ज़मीन से बनाने के बाद इसको हम प्रोडक्शन में यूज़ करते हैं। तो ये सिलिकेट्स होते हैं आमतौर पर और मुख्तलिफ फॉर्म के अंदर मौजूद होते हैं, इसकी प्रिपरेशन हम आगे बोलते हैं। इट इज़ नॉट अ ट्रू सॉलिड बिकॉज मॉलिक्यूल आर नॉट अरेंज इन डेफिनेट पैटर्न, क्योंकि आपने देखा आपको पता होगा कि फर्स्ट ईयर में आपने क्रिस्टलाइजेशन की डेफिनेशन पढ़ी होगी, क्रिस्टलाइन 2 किस्म के होते हैं, एक एमॉर्फस और एक आपके पास जो है वो सॉलिड, 2 किस्म के होते हैं क्रिस्टलाइन और एमॉर्फस। क्रिस्टलाइन में ये होता है कि एटम प्रॉपरली अरेंज होते हैं और इनके अंदर जो भी आपके पास सिलिकॉन डाइऑक्साइड है वो प्रॉपरली अरेंज नहीं होते, और इनफैक्ट गिलास इज़ अ सुपर कूल्ड लिक्विड डेट इज़ सॉलिड विदाउट क्रिस्टलाइजेशन। अब सुपर कूल्ड का मतलब, सुपर कूल्ड लिक्विड का मतलब ये है कि हम जब गिलास को प्रिपेयर करते हैं, इसके अंदर सिलिकॉन डाइऑक्साइड होता है और दूसरे मटेरियल होते हैं, उनको हाई टेम्परेचर के ऊपर हीट करते हैं। जैसे ही हीट करते हैं तो होता ये है कि ये आपके पास जो भी सॉलिड होते हैं वो लिक्विड में कन्वर्ट हो चुके होते हैं, यानी केमिकली भी रिएक्ट करते हैं और फिजिकली भी तौर पर ये कुछ एलिमेंट इनके अंदर अटैच होते हैं, तो ये बुनियादी तौर पर लिक्विड के अंदर कन्वर्ट हो चुके होते हैं। अब जब ये लिक्विड में कन्वर्ट होते हैं और जब इनका टेम्परेचर कम होता है, तो ये जब आपके जो है वो ठंडे होते हैं, तो ठंडा होने के नतीजे में होता ये है कि ये क्रिस्टल्स की फॉर्म में अरेंज नहीं होते हैं, यानी रेंडमली अरेंज हो जाते हैं, यानी जैसे सोडियम क्लोराइड है, सोडियम क्लोराइड के सॉल्यूशन को आप हीट करेंगे, एवोपरेट करवाएंगे, तो जैसे ही आपका वो सॉल्यूशन ठंडा होगा, एवोपरेट होगा, तो सारे के सारे सॉलिड जो होंगे वो क्रिस्टलाइन फॉर्म में आ जाएंगे, यानी सारे के सारे जो है एक प्रॉपर ऑर्डर में अरेंज हो जाएंगे, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं होता, इसलिए इनका शार्प मेल्टिंग पॉइंट नहीं होता, कभी ये 1000 पे मेल्ट होंगे, कभी ये 800 पे हो जाएंगे, तो ये वजह है इसको हम सुपर कूल्ड लिक्विड भी कहते हैं, जिसके अंदर सॉलिड विदाउट क्रिस्टलाइजेशन हो, एटम जो है वो एक प्रॉपरली अरेंज ना हो। अब इसके बाद गिलास है, सबसे पहले हमारे पास गिलास आमतौर पे देखा होगा, ये ऑर्डिनरी गिलास कहलाता है, विंडो गिलास बनाने में, टेबल गिलास बनाने में, बॉटल्स बनाने में, मिरर बनाने में इस्तेमाल होता है, और इसको बनाने का ऑर्डिनरी सॉफ्ट गिलास इज़ कॉल्ड सोडा गिलास, विच इज़ प्रिपेयर्ड बाय मिक्सर ऑफ सोडियम सिलिकेट एंड कैल्शियम सिलिकेट। इसके अंदर देखें जो बुनियादी कॉम्पोनेंट है, सिलिकेट्स हम इसलिए कहते हैं, इसके अंदर आपको नज़र आ रहा है इसके अंदर जो है सिलिकॉन डाइऑक्साइड जो है मौजूद है। जब हम सिलिकॉन डाइऑक्साइड को हम हीट करते हैं, तो ये देखें अब जो मिक्सर आपको नज़र आ रहा है, इसमें सोडियम ऑक्साइड भी मौजूद है, इसके अंदर कैल्शियम ऑक्साइड भी मौजूद है, और इसमें सिलिकॉन डाइऑक्साइड भी मौजूद है। प्रोडक्ट में देखिए, अब देखिए प्रोडक्ट में भेजें, एक प्रोडक्ट हमारे पास नहीं है, हमारे पास जो है वो 3 प्रोडक्ट्स हैं। अब जाहिर सी बात, जब 3 प्रोडक्ट्स हैं तो इसका मतलब यहाँ पर एक केमिकल रिएक्शन तो हुआ है, लेकिन केमिकल रिएक्शन होने के नतीजे में हमारे पास प्रोडक्ट जो है वो फिजिकली जो है वो अटैच हो गई है, तो इसीलिए हम इसको कहते हैं कि ये हमारे पास जो है वो, ये जो हमारे पास इसको हम कहते हैं कि ये हमारे पास जो है वो सुपर कूल्ड लिक्विड सॉलिड विदाउट क्रिस्टलाइजेशन। विदाउट क्रिस्टलाइजेशन जो आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है तीसरी लाइन में, विदाउट क्रिस्टलाइजेशन, इसका मतलब ये हमारे पास जितने भी सोडियम ऑक्साइड हो गया, कैल्शियम ऑक्साइड हो गया, ये जितने भी हैं ये आमतौर पर अरेंज
नहीं हुए हैं, बल्कि ये फिजिकली तौर पर अटैच हैं। जिसको जहाँ जगह मिल गई वो जाके वहाँ पे जो है वो अरेंज हो गया, इसलिए हम इसको कहते हैं। कहीं सोडियम ऑक्साइड की तादाद ज़्यादा है, कहीं कम है, तो ये आमतौर पर गिलास है। अब सबसे पहले कॉम्पोजिशन हम गिलास देख लेते हैं। मेजर ग्रेडिएंट तो आपको पता है कि सैंड होता है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड होता है, इसको हम फॉर्मल भी कहते हैं, सैंड होता है। दूसरा जो होता है इसके अंदर फ्लक्स होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, बेसिक ऑक्साइड्स होते हैं जो आमतौर पर प्रिपरेशन के अंदर यूज़ होते हैं। और तीसरी चीज़ जो होते हैं स्टेबलाइज़र होते हैं, कि ये जो हमारे पास क्योंकि ये फिज़िकली तौर पर अटैच हैं, तो ऐसा ना हो कि ये ऑर्डिनरी टेम्परेचर के ऊपर ज़रा सा टेम्परेचर हाई हो और ये मेल्ट हो जाएं, तो इनके अंदर हम जिंक ऑक्साइड, कैल्शियम ऑक्साइड, स्टेबलाइज़र डालते हैं, ताकि हाई टेम्परेचर के ऊपर भी ये क्या कर सकें, अपनी जो भी शनाख्त हो उसको बरकरार रख सकें। ठीक है, अब टाइप्स ऑफ गिलास। सबसे पहले हमारे पास विंडो गिलास है। ये आमतौर पे विंडो गिलास टेबल, बॉटल्स, मिरर बनाने के लिए यूज़ होता है, और इसकी प्रिपरेशन अभी अभी हमने इसके अंदर पढ़ी थी कि सोडियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट, सिलिकॉन डाइऑक्साइड को जब हम हीट करते हैं, तो ये जो मिक्सर है हमारे पास सोडियम ऑक्साइड, कैल्शियम ऑक्साइड, सिलिकॉन डाइऑक्साइड का, ये हमारे पास जो है विंडो गिलास कहलाता है। इसके बाद देखें पायरेक्स गिलास। पायरेक्स गिलास ये वो गिलास होता है जो आमतौर पर हम लैब के अंदर जो भी हमारे पास गिलासेस के जो एपरेटस यूज़ होते हैं, वो एपरेटस हम आमतौर पर क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। और इसकी खासियत ये होती है कि ये आमतौर पर हाई टेम्परेचर को भी क्या करता है, रेजिस्ट करता है। ठीक है, तो पायरेक्स गिलास इज रिच इन बोरॉन ऑक्साइड, इसके अंदर बोरॉन ऑक्साइड डालते हैं। अब बोरॉन ऑक्साइड जैसे ही हम डालते हैं, तो होता ये है कि इसकी जो पहले वाले गिलास की प्रॉपर्टी होती है वो थोड़ी चेंज हो जाती है, और ये हाई टेम्परेचर को रेजिस्ट करता है। इसमें ये आमतौर पर बोरॉन सिलिकेट से, यानी सिलिकॉन डाइऑक्साइड तो हम यूज़ कर ही रहे थे, अब हमने इसके अंदर बोरॉन ऑक्साइड को भी डाल दिया। तो बोरॉन ऑक्साइड बुनियादी तौर पर क्या कर देता है, इनको जो एसिड्स वगैरह हैं दूसरे जो गिलास हैं उनके ऊपर आप एसिड डालें, तो क्या वो फौरन रिएक्ट कर जाएगा, उसकी कॉम्पोजिशन चेंज हो जाएगी। लेकिन बोरॉन के डालने की वजह से इनकी कॉम्पोजिशन चेंज नहीं होती, यानी एसिड और बेस को क्या कर देते हैं, रेजिस्ट कर सकते हैं। इट्स रेजिस्ट द सडन चेंज ऑफ टेम्परेचर एन इफेक्ट ऑफ केमिकल लाइक अल्कली एंड एसिड, दैट्स व्हाई इट इज़ यूज इन मेकिंग लेबोरेटरी अपरेटस। आमतौर पर हम लैब के जितने भी अपरेटस हैं उनको बनाने के लिए हम इसको यूज़ करते हैं। इसके बाद आए कलर्ड गिलास। सबसे पहले देखें कलर्ड गिलास, आमतौर पे जो भी हमारे पास ऑर्डिनरी गिलास का जो अभी हमने पहले पढ़ा था, जो विंडो गिलास बनाने के लिए यूज़ हो रहा है, दूसरे गिलासेस बनाने में यूज़ हो रहा है, तो उसके अंदर हम क्या करते हैं कि इसके अंदर हम जो है वो कुछ ट्रांजिशन मेटल्स के ऑक्साइड डाल देते हैं। जैसे हमने जो है वो कॉपर ऑक्साइड डाल दिया, अगर कॉपर क्यूप्रस ऑक्साइड डाल दिया तो क्यूप्रस ऑक्साइड डालेंगे तो रेड कलर आ जाएगा। ठीक है, कॉपर ऑक्साइड डाल देंगे तो इसका रंग नीला हो जाएगा। क्रोमियम ऑक्साइड डाल देंगे तो इसका रंग जो है वो हरा हो जाएगा। इसी तरह से कोबाल्ट ऑक्साइड डाल देंगे तो इसका रंग जो है वो डीप ब्लू हो जाएगा। तो इसका मतलब कलर ग्लास वही आमतौर पर नॉर्मल ग्लास ही होते हैं। इनके अंदर हम क्या करते हैं, कुछ ट्रांजिशन मेटल्स को हम ऐड कर देते हैं। ट्रांजिशन मेटल के ऐड करने के बाद हमारे पास जो भी ग्लास आता है तो उसको हम क्या कहते हैं, कलर्ड ग्लास कहते हैं। अब ये आमतौर पर क्रिस्टल ग्लास है। अब देखें गिलास बनाने का तरीका वही है, सेम है, लेकिन इसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, डिफरेंट सिर्फ क्या कर रहे हैं, एलिमेंट्स को ऐड कर रहे हैं। वो एलिमेंट क्या कर रहे हैं, इनकी प्रॉपर्टीज़ को चेंज कर रहे हैं। अब ये क्रिस्टल ग्लास ही डेकोरेटिव ग्लास शो पीस होते हैं आमतौर पे घरों के अंदर, जो हमारे पास डेकोरेटिव पीसीज आते हैं उनके अंदर जो भी ग्लास यूज़ हो रहा होता है, जैसे खाने का आमतौर पर देखा होगा आपने, वो बना हुआ है ट्राई क्रिस्टल्स की फॉर्म, उसके अंदर आप क्रिस्टल्स नज़र आ रहे हैं बने हुए। ठीक है, तो वो आमतौर पर डेकोरेटिव में यूज़ होता है। और इसके अंदर हम लेड ऑक्साइड को डालते हैं। लेड ऑक्साइड ये आमतौर पर बहुत ज़्यादा महंगा भी होता है, तो इसीलिए हम इसको जो है शो पीस वगैरह में यूज़ होते हैं, और बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। ये लुक इनका बहुत अच्छा होता है, क्रिस्टल्स होते हैं, क्योंकि लाइट जब इनमें से गुजर रही होती है तो वो एक अच्छा जो है वो लुक पेश कर रहे होते हैं। ठीक है, इसके बाद है वाटर ग्लास। अब देखें जो वाटर ग्लास है, इसके बारे में तो आपने बहुत ज़्यादा प्रिपरेशन इसकी पढ़ी ही हुई है कि हम जो है इसको सोडियम ऑक्साइड के साथ, सोडा ऐश के साथ, जो सिलिकॉन डाइऑक्साइड को रिएक्ट करवाते हैं, तो ये जो Na2SiO3 है ये आपका कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, वाटर ग्लास के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। अब लास्ट देख लें कि हमारे पास ग्लास मेकिंग इन पाकिस्तान इंडस्ट्री तकरीबन 25 फैक्ट्रीज़ हैं। ठीक है, और जिसमें तकरीबन जो है वो 75,000 टन ग्लास एनुअली हम क्या कर रहे हैं, प्रिपेयर कर रहे हैं। इनमें से चंद एक के नाम ये नोट कर लीजिए। ये हमारे पास इंडस ग्लास है, टोयो नेसी ग्लास है, ख्वाजा ग्लास कंपनी है, ये सारी की सारी वो हैं जो आमतौर पर हमारे पास जो है वो ग्लास बनाने में यूज़ होती हैं। अब देखें इसके अंदर नेक्स्ट टॉपिक हमारा प्लास्टिक है, तो ये थर्ड टॉपिक हम नेक्स्ट क्लास के अंदर करेंगे। तो अब इसमें देख लें, ये मैंने आपको सवाल ही बता दिया, इसको एक दफ़ा मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें क्या क्या चीज़ें हमने पढ़ी हैं। तो सबसे पहले तो जो हमने पढ़ा है वो फर्टिलाइज़र्स के बारे में पढ़ा है। फर्टिलाइज़र्स हमारे पास दो किस्म के होती हैं,
फर्टिलाइज़र दो किस्म की होती हैं, ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक। सीखे इनका फंक्शन क्या होता है, पीएच को मेंटेन करना, डेफिशिएंसी को कम करना। और फर्टिलाइज़र्स में हमारे पास जो है वो फॉस्फेट नाइट्रोजनीस हैं, और जो है वो आपके पास जो है वो फॉस्फेटिक हैं, ठीक है। और प्रिपरेशन मैंने आपको बता दी है, इसके अंदर फैक्ट्रीज के नेम्स वगैरह ये याद कर लीजिएगा, और इसके सवाल मैंने आपको बता दिया। गिलास, अब गिलास पे नोट आता है आमतौर पर कि आप नोट लिखने क्या है, तो नोट लिखने में ये तमाम गिलास की डेफिनेशन और ये जितनी भी टाइप्स हैं उन तमाम टाइप को आप क्या कर देंगे, डिस्कस कर देंगे कितनी टाइप्स हैं आपके पास गिलास की है। तो बेटा ये जितना भी टॉपिक है ये याद करने वाला टॉपिक है, इसको फ़ौरन याद कर लीजिएगा। और कुछ सवाल आते हैं इसके अंदर MCQs के कलर्ड गिलास में जो नज़र आ रहा है आपको कि कौन सा कलर किस वजह से होता है। तो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट क्लास के अंदर हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है प्लास्टिक का वो उसको हम कवर करेंगे, और इन जितने भी टॉपिक हैं इनको फ़ौरन आप याद कर लीजिए, क्योंकि लॉन्ग के अंदर के सेक्शन के अंदर इसका वेटेज जो है वो 4 मार्क्स का है और ये लाजमी आता है। ठीक है बेटा, इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में हम न्यू टॉपिक स्टार्ट करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।